अच्छा सरफराज जी, हमारा सेगमेंट है, उसका नाम है बोलती तस्वीरें। हम आपके सामने कुछ तस्वीरें डिस्प्ले करेंगे, तो उसमें मुख्तलिफ लोग हैं, तस्वीरें हम आपसे, टीम हमें बताएगी उन तस्वीरों में क्या हो रहा है। पहले हम उनसे सुनेंगे, फिर आखिर में आपसे जवाब लगाएं। जी पहली ये मेरे ख्याल में हाफिज नईम साहब को देख के कह रहे हैं अरे फिर आ गया। मेरे ख्याल से ये कह रहे हैं कि क्या क्या खिला के भेजा है तुझे, इसकी माँ ने क्या खिला के भेजा है, मुझे भी खिला दो। लग रहा है खेलते खेलते सो गए। डॉक्टर साहब, ये मुझे लगता है लेट नाइट शो में ना अपील कर रहे हैं आउट की। मैनू जान दो। ये वो भी हो सकता है कि जब फॉरेन कोचेस अपनी तरफ से अंग्रेजी में भाषण दे रहे होते हैं और पाकिस्तानी प्लेयर सुन रहे होते हैं। अब वैसे ये इसका बैकग्राउंड क्या है सरफराज? बैकग्राउंड ये था, ये इंडिया का अगेंस्ट मैच था हमारा मैनचेस्टर में, और बारिश हो गई थी और बहुत ठंड थी, और ठंड के बाद ये पहला ओवर ही था, हम लोग बाहर थे, अंदर आ गए, तो वो उस वक्त का इंसिडेंट है ये। हाँ ओके, अब आपको पता चल गया, आइंदा मजाक नहीं करना बिल्कुल आपने। अच्छा, वो एक्चुअली ये इंसिडेंट ऐसा है कि यौन तो सभी करते हैं, वो भाई का था, इंडिया से हार रहे थे तो भाई मशहूर हो गया। करते सभी हैं, ये बड़ा अजाब है, करते सब हैं, इंडिया तो वाला भाई बड़ा इंडिया से हार गए तो लोगों ने बोला इंडिया- चलो ये नहीं तो यही पकड़ लो। सरफराज, इंडिया में कौन सी ऐसी है जो अगर आज हमारी भाभी ना होती, वो होती तो भाभी हो सकती? नहीं, मैं नहीं फंसने वाला। भाभी जो है वही भाभी है। नहीं, वैसे कोई फिल्मों में कौन? लेकिन ऑब्वियसली आपको अच्छी लगती है एक बताना ज्यादा। कटरीना कैफ। कैटरीना कैफ? कैटरीना को पता है वैसे? जैकलिन फर्नांडिस नहीं, उनको क्यों पता होगा? नहीं कटरीना को पता चल जाए, सलमान खान को ना पता चले।